हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल। मैं रहमान और आप देख रहे हैं टेक ब्रदर्स हिंदी। आज हमारे वर्कशॉप में आई है रॉयल इनफील्ड की इलेक्ट्रा मॉडल। कंप्लीट रजिस्ट्रेशन के लिए आई है। फुल मॉडिफिकेशन का हमको करना है। इसमें सिंगल सीट और बड़े टायर्स और भी काफी कुछ हमें बदलाव करने हैं। देखते रहिएगा हमारे वीडियो को लास्ट तक, क्योंकि वीडियो जो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। इसमें काफी कुछ हम बदलाव करेंगे। क्या इसमें खर्चा आएगा, क्या क्या इसमें मॉडिफिकेशन करेंगे, पूरी जानकारी मैं इस वीडियो के लास्ट तक आपको दूंगा। और अगर आपके पास भी कोई भी गाड़ी है, किसी भी प्रकार की, स्प्लेंडर, रॉयल एनफील्ड, कोई सी भी गाड़ी अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं या मॉडिफिकेशन कराना चाहते हैं, तो आप हमारे वर्कशॉप ब्रदर्स ऑटोमोबाइल डिडवाना विजिट कर सकते हैं। बाकी की जानकारी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां जाके भी चेकआउट कर सकते हैं। तो कंप्लीट वीडियो आपको देखनी है। इस वीडियो में आपको बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है, क्योंकि रॉयल इनफील्ड हम कंप्लीटली मॉडिफिकेशन करने वाले हैं इसका, और बहुत ही शानदार लुक में इसको कन्वर्ट करने वाले हैं। तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। गाड़ी को कंप्लीटली डिसमेंटल कर दिया गया है। एक एक पार्ट्स अलग करके इसका जो है हम रिपेंट करने वाले हैं। तो सबसे पहले इसकी टोटल पार्ट्स की वॉशिंग करेंगे, उसके बाद में इसको पेंटर के पास ले जाया जाएगा और पार्ट्स एक एक करके जो है हम इसको रिपेंट कराते हैं, ताकि पार्ट्स पर जो है प्रॉपर तरीके से पेंट किया जा सके। तो पेंट होने में 4 से 5 दिन का समय लगता है। तब तक के लिए हम इसके जो पार्ट्स हमको मंगाने हैं वो मंगा लेंगे और उसके बाद में जो है गाड़ी की रिफिटिंग करेंगे। तो सबसे पहले इस तरह से इसकी वॉशिंग कर लेंगे। वॉशिंग करने के बाद में पेंटर के पास जो है हम सामान लेके जाएंगे। ठीक है, सामान कंप्लीट पेंट हो गए 5 दिन के बाद में हमारे पास आ गया है। और जो न्यू आइटम इसमें हमें ऐड करने थे वो भी हमने मंगा लिए हैं। ब्लैक कलर में हमने इसको रिपेंट किया है। हालांकि इस पे अभी स्टिकर का वर्क भी बाकी है, वो हम फिटिंग करने के बाद में कराएंगे। और इस प्रकार इस तरह से जो है हमने उस पर ब्लैक कलर कराया है। तो अब गाड़ी की जो है फटाफट से फिटिंग शुरू करते हैं और लास्ट में हम बात करेंगे कि इस पे कितना कुछ बजट आया है और टोटल गाड़ी कंप्लीट तैयार होने में कितना समय लग जाता है, इस बारे में हम लास्ट में बात करेंगे। तो सबसे पहले गाड़ी को जो फटाफट से फिटिंग कर लेते हैं।
गाड़ी कम्प्लीटली तैयार हो चुकी है, जैसे आपके सामने है। कंप्लीट हमने इसको स्टैंडर्ड में कन्वर्ट कर दिया है। पहले इसका जो कलर था वो सिल्वर था और मॉडल जो था वो इलेक्ट्रा मॉडल था। इसमें इसको हमने स्टैंडर्ड में कम्प्लीटली कन्वर्ट कर दिया है। बहुत सारे पार्ट इसमें हमने चेंज किए, जैसे इसमें बैकलाइट का जो पूरा फंक्शन है वो चेंज किया है और सीट इसकी हमने चेंज की है और भी काफ़ी चीज़ें हमने जो है इसकी चेंज की है। और फाइनली जो लुक है वो आपके सामने है। तो अगर इसकी बात करें तो इसमें कितना टाइम लगता है, तो टाइम 10 से 15 दिन इसमें लग जाते हैं रिस्टोर करने में गाड़ी। और इस गाड़ी में ऑलमोस्ट 30,000 रुपये का बजट जो है वो आ चुका है। बाकी बजट गाड़ी के वर्क पे डिपेंड करता है, कितना वर्क है और कैसा वर्क है। तो आपके पास भी अगर कोई गाड़ी है तो आप रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं तो आप हमारे वर्कशॉप रोहतस ऑटोमोबाइल डिडवाना ला सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को हमारी लाइक कीजिएगा।